हेलो नमस्ते एवरीवन, दिस इज अंकिता एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आप लोग सब सोच रहे होंगे कि मैं ये कहाँ पे खड़ी हूँ। तो यस, ये मेरा किचन है एंड आज का जो वीडियो है इट्स ऑल इन द किचन। सो मॉनसून सीजन भी आ गया है एंड मॉनसून सीजन के आने से काफी लोगों की इम्यूनिटी काफी लो हो जाती है बिकॉज ऑफ द सडन चेंज इन टेम्परेचर एंड द एनवायरनमेंट। एंड ऑल्सो क्योंकि पैंडेमिक है, पीपल आर ट्राइंग टू बूस्ट अप देयर इम्यूनिटी। सो आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगी एक मैजिकल काढ़े के बारे में जो मैंने 2-3 महीने से ट्राई किया है। सो आई टेल यू अ लिटिल अबाउट माय सिचुएशन। जब भी रेनी सीजन होता है मेरी इम्यूनिटी काफी लो हो जाती है, आई स्टार्ट स्नीजिंग, मुझे काफी ज्यादा एलर्जीज हो जाती है, सर्दी हो जाती है। तो विद रिकमेंडेशन ऑफ अ लॉट ऑफ माय फ्रेंड्स और मेरे पापा डॉक्टर हैं, तो उन्होंने बोला कि व्हाई डोंट आई ट्राई काढ़ा, एंड दैट्स व्हाई आई एम कॉलिंग इट अ मैजिक काढ़ा, क्योंकि ये मैजिक काढ़े ने मेरे लिए इतना अच्छा काम किया है, मेरी इम्यूनिटी को काफी अच्छा बूस्ट किया है कि टच वुड मुझे सर्दी होनी बंद हो गई है ये सीजन में। एंड द एलर्जी that I used to have वो सब बिल्कुल बंद हो गया है, एक्चुअली बंद हो गया है। सो मैं ये नहीं बोलूंगी कि कम हो गया है, बट एक्चुअली बंद हो गया है। सो विदाउट एनी फर्दर अडू लेट्स जस्ट स्टार्ट शोइंग यू हाउ आई मेक दैट काढ़ा। तो ये काफी सिंपल सा काढ़ा है, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स आपको इसके लिए खरीदने पड़ेंगे। जो भी इंग्रेडिएंट्स आपके घर पे है ये काढ़ा उसी से बनाती हूँ मैं। सो आई जस्ट शो यू कि कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स इस काढ़े में लगते हैं। हम इसमें यूज करेंगे कुछ 6 से 7 तुलसी के पत्ते। प्लीज मेक श्योर दैट यू क्लीन इट प्रॉपर्ली क्योंकि ये बाहर से लेकर आते हैं हम। दालचीनी का टुकड़ा, कुछ 7 से 8 लौंग। सो लौंग की जो क्वांटिटी है वो कितने लोगों के लिए हम काढ़ा बना रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा। सो 4 लौंग फॉर 1 पर्सन इज व्हाट द कैलकुलेशन गोज हियर। 1 टीस्पून ऑफ गोल मिर्च पाउडर। अगर आपके पास गोल मिर्च पाउडर नहीं है तो अगेन आप 4 गोल मिर्च के दाने फॉर 1 पर्सन यूज कर सकते हैं। अदरक का टुकड़ा अराउंड 1 इंच एंड 2 बड़ी इलायची। सो ये सारे इंग्रेडिएंट्स को पानी के साथ बॉईल करना होता है। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस हनी यूज करेंगे हम। सो काफी लोग शुगर भी यूज करते हैं काढ़ा में, बट आई अवॉइड शुगर क्योंकि काफी ज्यादा हो जाता है फिर वो, क्योंकि ये काढ़ा जो है मैं सुबह और शाम दोनों टाइम पीती हूँ। सो काफी ज्यादा शुगर इनटेक हो जाएगा बॉडी में। सो आई रिप्लेस शुगर विद हनी। इफ यू वांट आप शुगर भी यूज कर सकते हैं। सो जैसे कि मैंने बोला कि काढ़े का बेस पानी होगा, तो एंड पानी के साथ हम ये सारे इंग्रेडिएंट्स को बॉईल करेंगे। तो पानी का क्वांटिटी जो है विल ऑलवेज बी डबल आपको जितना काढ़ा पीना है उसका। से फॉर एग्जांपल अगर आपको 2 कप काढ़ा बनाना है तो आपको पानी का क्वांटिटी 4 कप लेना होगा। मैं हमेशा 2 कप बनाती हूँ बिकॉज मैं अपने और अपने हस्बैंड के लिए बनाती हूँ। बट देन अगेन डिपेंडिंग ऑन द क्वांटिटी ऑफ वाटर आपको क्वांटिटी ऑफ इंग्रेडिएंट्स भी इंक्रीज या डिक्रीज करना होगा, वो आपके अंदाजे पे है। यहाँ पे हम पानी डालेंगे 2 कप। यहाँ पे पानी हमारा बॉईल हो गया है तो एक एक करके हम सारे इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर डाल देंगे। ये पानी के साथ हम इंग्रेडिएंट्स को 20 मिनट्स के लिए बॉईल करेंगे। सो जब तक हमारा काढ़ा बॉईल हो रहा है मैं आपको थोड़े बेनिफिट्स बता देती हूँ इसके। जो भी इंग्रेडिएंट्स इसमें गए हैं जैसे कि अदरक हैज एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज। इट इज वेरी बेनिफिशियल व्हेन यू हैव कोल्ड सोर थ्रोट, तो इसके लिए हमने अदरक डाला है। गरम मसाले, खड़े मसाले जो हमने इसमें डाले हैं आपको पता ही है कि इसको गरम मसाले इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये बॉडी को वार्म रखता है। तुलसी जो है इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती है एंड इट हेल्प्स फाइट एनी इन्फेक्शंस एंड एलर्जीज जो आपकी बॉडी में है। सो ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स है व्हेन दे मिक्स अप टुगेदर दे रियली डू गुड थिंग्स टू द बॉडी। और मैं ये कह सकती हूँ दावे के साथ क्योंकि इससे मुझे काफी फायदा हुआ है। अगर आप मुझे पहले के रेनी सीजन्स में देखते, मैं एंटी एलर्जिक पिल्स खाती थी, उससे भी मुझे कुछ फायदा नहीं होता था। काफी एलर्जीज रहती थी, मुझे छींकती रहती थी, मैं सर्दी हो जाती थी। बट जब से मैंने ये काढ़ा पीना शुरू किया है काफी ज्यादा इम्प्रूवमेंट है। इनफैक्ट जैसा कि मैंने इनिशियली बोला मुझे सर्दी नहीं हुई है ये पूरे रेनी सीजन में, टच वुड अभी तक। सो दैट्स व्हाई आई थॉट कि मैं आपके साथ शेयर करूं। एंड ऑल्सो बिकॉज इसमें कुछ भी ऐसे इंग्रेडिएंट नहीं है जिससे बॉडी को हार्म हो, तो यू कैन डेफिनेटली ट्राई एट होम। थोड़ा कड़वा लगता है काढ़ा बिकॉज काढ़ा हमेशा कड़वा ही होता है, बट देन
इसके बेनिफिट्स काफी अच्छे हैं। सो अपना काढ़ा 20 मिनट्स से बॉईल हो रहा है एंड ये ऑलमोस्ट डन है। सो ये जो काढ़ा हमने बनाया है इसका आधा वॉल्यूम मैं निकाल लूंगी, क्योंकि आधे के साथ आई विल टेल यू जो मैं दूसरे टाइप का काढ़ा बनाती हूँ। तो मुझे ये बस छान लेती हूँ मैं आधा कप। सो ये जो बाकी आधा मिक्सचर बचा है इसको हम लेमन टी की तरह बनाएंगे। तो गैस ऑन करके इसमें हाफ टीस्पून में चाय पत्ती डालूंगी। सो लेट मी जस्ट बॉईल दिस, इसको थोड़ा सा, एंड फाइनल 2 टाइप्स के काढ़े मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये अपना दूसरे टाइप का काढ़ा भी रेडी हो गया है। हम गैस बंद करके ये काढ़ा भी छान लेंगे। तो ये अपना सिंपल काढ़ा है और ये काढ़ा है विद चाय पत्ती। ये थोड़ा सा डार्क है ऑब्वियसली क्योंकि इसमें चाय पत्ती डली है, एंड ये हल्का सा लाइट होगा जब मैं इसमें लेमन ड्रॉप्स डालूंगी। जो लास्ट चीज हमें डालनी है वो है हनी। तो हम दोनों कप्स में 1-1 चम्मच हनी डाल देंगे। हनी की जो क्वांटिटी है अगेन आप अपने टेस्ट के हिसाब से उसको इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने बस 1-1 चम्मच डाला है, ये हाफ कप ऑफ काढ़े के लिए। सो हमारे दोनों टाइप के काढ़े रेडी हो गए हैं। लेट मी टेक अ सिप ऑफ बोथ एंड मैं आपको बताती हूँ कि कैसा बना है। ये चाय पत्ती वाला तो काफी अच्छा बना है। लेट मी टेस्ट द अदर वन। सो काफी डिस्टिंक्ट टेस्ट है दोनों काढ़ों का। जब आप खुद बनाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। सो लेट मी जस्ट क्विकली गिव दिस टू माय हस्बैंड एंड कम बैक। सो जैसे कि मैंने कहा कि ये काढ़े से इम्यूनिटी काफी ज्यादा बूस्ट होती है। तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये काढ़ा पी के आपकी इम्यूनिटी काफी ज्यादा अच्छी हो जाएगी। यू नो हैव लेमन कंटेंट एंड विटामिन सी कंटेंट इन जो भी आप खाना खाते हैं। तो मैं ऐसा मेक श्योर करती हूँ कि 1 लेमन पूरे दिन में फिनिश कर जाऊं, चाहे वो इन द फॉर्म ऑफ लेमन टी हो या फिर मैं उसको सैलेड की तरह यूज करूं, क्योंकि विटामिन सी कंजम्पशन से आपका ब्लड प्लेटलेट्स काउंट इन द बॉडी इंक्रीज होता है, जिसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी काफी ज्यादा अच्छी बूस्ट हो जाती है। I know this because my father is a doctor, which I said in the beginning of the video. So I'll end the video here. Do let me know कि आपको ये दोनों टाइप्स ऑफ काढ़े कैसे लगे आपके घर पे बनाने के बाद। एंड इसके साथ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज सब्सक्राइब करिए एंड हिट द बेल बटन टू गेट द नोटिफिकेशंस ऑफ द वीडियो। एंड ऑल्सो कीप शेयरिंग लव एंड ऑल्सो योर फीडबैक इज वेरी इंपॉर्टेंट, विच आई ऑलवेज से एट द एंड ऑफ एवरी वीडियो। So keep sharing your feedback and thank you so much for watching the video. Bye for now. Love you all.